हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास नथिंग का फ़ोन है और दोस्तों नथिंग के फ़ोन में आपको क्या प्रॉब्लम आता है, जब भी आप लोग अपने फ़ोन में ब्लूटूथ को ऑन करते हैं और ब्लूटूथ से यहाँ पर आप लोग कोई भी ईयरबड यूज़ कर रहे हैं, तो कनेक्ट हो जाता है और कनेक्ट होने के बाद आपको यहाँ पर ब्लूटूथ ईयरबड में आवाज़ सुनाई नहीं देता है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, इसके बारे में मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप लोगों को ब्लूटूथ से उस डिवाइस को कनेक्ट करके डिस्कनेक्ट करके आपको दोबारा से कनेक्ट करके देखना है। अगर ऐसा करने से जो है फिर भी सेम प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप लोग उसको अनपेयर कर लें और दोबारा से उसको फिर से पेयर करके देखें। तो ऐसा करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। अगर नहीं हो रहा है तो फिर आपको जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने से पहले दोस्तों आपको क्या कर लेना है, जो भी आपका ईयरबड है उसको एक बार आप लोग जो उसका चार्जिंग बॉक्स होता है वहाँ पर डालें और 10 सेकंड के बाद उसको बाहर निकालें और फिर से कनेक्ट करके देखें। या फिर दोस्तों आपको अगर ईयरबड में रीसेट का ऑप्शन आता है, तो आप लोग रीसेट कर लें अपने ईयरबड को। ऐसा करने से जो है प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। अगर नहीं हो रहा है तब आपको यहाँ पर जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में और मोबाइल के सेटिंग्स में जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पे नीचे जाना है और यहाँ पे आपको सिस्टम का ऑप्शन आएगा, तो सिस्टम पे क्लिक करें और फिर यहाँ पे आपको फिर से नीचे जाना है और यहाँ से रीसेट ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर क्लिक कर लें। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को रीसेट ब्लूटूथ एंड वाईफाई देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर आपको जाना है और इस तरीके से आप लोगों को रीसेट कर देना है। इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन में जो ब्लूटूथ की सेटिंग्स है, वो पूरा रीसेट हो जाएगी। अब यहाँ पर आप लोग अपने फ़ोन से कनेक्ट करके देखेंगे कोई भी ईयरबड वगैरह, तो कनेक्ट हो जाएगा और आपको यहाँ पर आवाज़ भी सुनाई देगा। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।